हेलो एंड वेलकम गाइस, आई एम श्वेता सिंह। और अब हम बात करेंगे एक न्यू फ्रेज के बारे में, एक न्यू इडियम्स के बारे में, दैट इज़ अ बी हाइप। ओके, अ बी हाइप मीन्स अ बिजी प्लेस, व्यस्त जगह। ओके, इन एग्जाम्पल सेंटेंसेस में इसको अच्छे से समझते हैं। द होल हाउस वॉज ए बी हाइव ऑफ एक्टिविटी ऑन द डे बिफोर द वेडिंग। शादी से पहले पूरा घर एक व्यस्त जगह था। Okay guys, if you like my video, please do share and subscribe my channel. Thank you. Have a good day.